वेलकम टू एमडीसी लर्निंग स्टैंडर्ड टीवाई बीकॉम सब्जेक्ट इनडायरेक्ट टैक्स। हेलो लर्नर्स, टुडे वी विल टॉक अबाउट जीएसटी। अंडर दैट वी विल फोकस ऑन टाइम ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विस इलस्ट्रेशन। नाउ ऑन योर स्क्रीन यू कैन सी टुडेज डेटा फॉर सॉल्विंग आवर टुडेज इलस्ट्रेशन। Our illustration will be based on forward charges, that is normal supply of service. In my previous lecture video, I explained you that how to analyze this particular table. You can go back and see that video properly to have a complete information about forward charges. You can see on your screen that the white box contains rule 47. First, we will see what rule 47 talks about. Rule 47 talks about time limit for issue of invoice. हमेशा एक time limit होती है invoice issue करने के लिए। जब normal case होगा तब time limit होगी 30 day from the date of supply of service, यानी हमारा जो invoice है वो issue हो जाना चाहिए 30 days from the date of supply of service। वहीं दूसरी तरफ अगर हमारी company insurance and banking company है तो जो invoice है वो issue हो जानी चाहिए 45 days from the date of supply of service। So this is the most important criteria, students, which you have to keep in your mind. Let's go further and see the application part. Invoice issued in time limit. Date of supply of service से 30 दिन के अंदर अगर हमारी invoice issue हो जाती है, तो invoice issued in time limit और time of supply find out करने के लिए हम अपने left hand side के data का use करेंगे। Left hand side के data में time of supply is equal to date of invoice और date of receipt of payment। Date of invoice या फिर date of payment में से जो भी earlier date होगी, that date will be considered as time of supply। वहीं दूसरी तरफ यदि हमारी जो इनवॉइस है वो विद इन टाइम लिमिट इशू नहीं की गई है डेट ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विस से 30 दिन या 45 डेज के अंदर ही हमारी इनवॉइस अगर नहीं इशू की गई है, देन वी विल गो टुवर्ड द राइट हैंड साइड। एंड इन राइट हैंड साइड फॉर फाइंडिंग आउट टाइम ऑफ सप्लाई वी हैव टू इम्पॉर्टेंट डेट्स। फर्स्ट इज डेट ऑफ प्रोविजन ऑफ सर्विस एंड सेकेंड इज डेट ऑफ रिसिप्ट ऑफ पेमेंट। इन दोनों ही डेट्स में से विच एवर इज अर्लियर विल बी कंसिडर्ड एज टाइम ऑफ सप्लाई। फॉरवर्ड चार्जेस का रूल आई होप स्टूडेंट्स आपको समझ में आया होगा। यहाँ पे आपको मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग यही समझनी है कि डेट ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विस से 30 या 45 डेज के अंदर ही हमारी इनवॉइस इशू हो जानी चाहिए। इफ दिस इज परफेक्ट, then you will be able to solve our illustration on forward charges properly. So let's go further students and try to solve our illustration on this particular format, yeah, this particular type. Now on your screen you can see the illustration 5, which is completely based on the question of forward charges. Illustration number 5 reads as, find the time of supply in the following independent cases as per the provision of CGST Act 2017. Serial number, आपको 7 points दिए गए हैं in your serial number as you can see on your screen. Then you have date of provision of service, then you have the date of invoice and the date of payment. So, यहाँ आपको 7 points दिए गए हैं। We will analyze the each point one by one and we will try to solve this particular type of questions. Let's go further with illustration number 5 and let's see in solution what is required and what we have to do.
स्टूडेंट्स, नाउ ऑन योर स्क्रीन यू कैन सी द सॉल्यूशन 5, इलस्ट्रेशन 5 का जो सॉल्यूशन है वो अब आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब यहाँ क्या दिया गया है वो देखते हैं। डेट ऑफ प्रोविजन ऑफ सर्विस दी गई है, डेट ऑफ इनवॉइस दिया गया है एंड डेट ऑफ पेमेंट दिया गया है, जो कि मैंने अपने क्वेश्चन या अपने इलस्ट्रेशन से सेम एज इट इज कॉपी किया हुआ है। इसके बाद मैं लिखूंगी टाइम लिमिट फॉर इश्यू ऑफ इनवॉइस, वेरी इंपॉर्टेंट। स्टूडेंट्स, अभी मैंने आपको अपने फॉर्मेट में दिखाया था, अपने फॉर्मूला में दिखाया था कि टाइम लिमिट फॉर इश्यू ऑफ इनवॉइस क्या होगा। जैसा कि हम जानते हैं कि एक नॉर्मल केस है और क्वेश्चन में भी कहीं बैंक का नाम या इंश्योरेंस कंपनी का नाम मेंशन नहीं किया गया है, इसलिए हम यहाँ 30 डेज का गैप लेंगे। तो 30 डेज का हम यहाँ पे गैप लेने वाले हैं फॉर कैलकुलेशन। तो अब 30 डे का गैप लेंगे तो कहाँ से लेना है 30 डे का गैप, दैट इज हाईली इम्पॉर्टेंट। चलिए अपने एक बार फिर से अपने फॉर्मेट की तरफ जाते हैं, अपने फॉर्मूलास की तरफ जाते हैं। कहाँ से लेना है 30 डे का गैप, तो डेट ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विस से आपको 30 डेज का गैप लेना है। नाउ यहाँ पे आते हैं डेट ऑफ सप्लाई ऑफ सर्विस या डेट ऑफ प्रोविजन ऑफ सर्विस से हम 30 दिन का गैप लेंगे। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पे जब आप एक चीज नोटिस करोगे तो आपको आपका 16/9/2019 से जब आप कैलकुलेट करोगे 30 दिन, ध्यान रखिएगा मैंने पहले भी आपको लेक्चर में बताया है कि ये 30 दिन या 31 डेज या 64 डेज को कैलकुलेट कैसे करते हैं, ये टाइम लिमिट को कैलकुलेट कैसे करते हैं। सो यहाँ पे आई विल गेट माई 15/10/2019। So I hope student you are understanding this how I got 15/10/2019. Same way मैं नीचे जाऊंगी and one by one I will try to solve them all. मैंने पहले भी अपने just previous lecture में explain किया है, just go and have a look that how to solve these things. I'm doing nothing, I'm just taking 30 days का गैप। सो इट विल बी 05/11/2019, देन वी हैव 8th पॉइंट विच विल बी 7/11/2019, देन वी हैव 12 दैट इज 11/11/2019 एंड द 7th पॉइंट इटसेल्फ कंटेन्स 14/11/2019। स्टूडेंट्स, आई एम नॉट डूइंग ईच वन ऑफ देम बिकॉज आई ऑलरेडी हैव एक्सप्लेन यू कि 30 दिन का गैप, ये जो 30 डेज का गैप है ये हम लेते कैसे हैं। क्यों मैं 30 डेज का ही गैप ले रही हूँ, मैंने आपको पहले भी कहा है कि नॉर्मल केसेस में आप 30 डेज का गैप लेते हो एंड अदर केसेस में आप 45 डेज का गैप लेते हो। 45 डेज इंश्योरेंस एंड बैंकिंग के लिए होता है। इंश्योरेंस और बैंकिंग को छोड़ के अगर आप किसी भी और कंपनी की बात करते हैं तो वहाँ 30 ही दिन का गैप लिया जाएगा। अब बात आती है कंपेरिजन की। स्टूडेंट्स, कुछ चीज़ें थोड़ी सी ट्रिकी होंगी, आई होप यू आर पेइंग योर फुल अटेंशन ओवर हियर बिकॉज If you will understand the trickiest part, then easy part you can do by yourself. So, ये particular section को use करके मैंने अपना time limit find out किया है। अब मैं किन दो points को use करने वाली हूँ, मैं अब date of invoice and टाइम लिमिट फॉर इश्यू ऑफ इनवॉइस को कंपेयर करने वाली हूँ। सो जस्ट मैंने अभी किन दो पॉइंट्स को कंपेयर किया, मैंने ए एंड ए से 30 डेज का गैप लेके डी फाइंड आउट किया है। अब मैं बी और डी को कंपेयर करूँगी विद इन टाइम लिमिट और आफ्टर टाइम लिमिट। ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट्स, थिंग्स कैन गो लिटिल ट्रिकी बट आई होप यू विल अंडरस्टैंड दिस। सो मैं कंपेयर करने जा रही हूँ बी और डी को।
डेट ऑफ इनवॉइस, इनवॉइस इशू हो जाना चाहिए टाइम लिमिट के अंदर, यानी जो ये इनवॉइस है ना, ये जो आपके स्क्रीन पे दिख रहा है ये पर्टिकुलर कॉलम डेट ऑफ इनवॉइस का, ये इस डेट के, ये जो टाइम लिमिट का डेट है इसके 30 दिन के अंदर हो जाना चाहिए. 15/11, 15/11 30 दिन के अंदर है, यस. नेक्स्ट वन 5/11, 5/11 ऑफ कोर्स सेम है, तो यस. देन 26/11, 22/11 इनवॉइस इशू की गई है 26 तारीख को, जबकि इनवॉइस इशू हो जानी चाहिए थी, टाइम लिमिट था 22 तारीख. ऑफ कोर्स टाइम लिमिट के बाद इनवॉइस इशू की गई है, सो नो, यहाँ पे हम नो लिखेंगे पूरी तरह से. फिर आता है नेक्स्ट वन 16/10/2019 और यहाँ है 5/11/2019 इनवॉइस इशू की गई है टाइम लिमिट के अंदर. स्टूडेंट्स बहुत इजी है, कंपैरिजन आपको आना चाहिए, दैट्स इट. सो मैं यहाँ लिखूंगी कंप्लीटली यस, सो आई एम राइटिंग यस ओवर हियर. नेक्स्ट वन वी विल गो विथ 10/11/7/11 लास्ट डेट था, टाइम लिमिट था इनवॉइस इशू करने के लिए, लेकिन मैंने इनवॉइस इशू किया है 10 तारीख को. ऑफ कोर्स डेट क्रॉस हो चुकी है और डेट क्रॉस हो चुकी है तो आई विल राइट नो ओवर हियर. फिर आता है हमारा नेक्स्ट वन 10/11 and 11/11 टाइम लिमिट यानी लास्ट डेट इनवॉइस इशू करने के लिए है 11 तारीख और मैं इनवॉइस इशू करती हूँ 10 तारीख को, तो ऑफ कोर्स विद इन टाइम लिमिट, डेट खत्म होने के पहले ही मैंने इनवॉइस इशू कर दिया है, सो ऑफ कोर्स दिस विल बी विद इन टाइम लिमिट और मैं लिखूंगी यस. लेट्स गो फर्दर विद द सेवेंथ पॉइंट. हियर टाइम लिमिट इज 14/11 और मैं इनवॉइस इशू कर रही हूँ 10/11 को. 14 तारीख लास्ट डेट है इनवॉइस इशू करने के लिए और मैंने इनवॉइस इशू किया है 10 तारीख को, दैट मीन्स मैंने विद इन टाइम लिमिट इनवॉइस इशू किया है, सो आई विल राइट येस ओवर हियर. सो दैट्स इट स्टूडेंट्स, आई होप यू आर अंडरस्टैंडिंग दिस पार्ट इज हाईली इम्पॉर्टेंट एंड हाईली क्रूशियल. इसे अगर आप समझ जाते हैं तो वेल एंड गुड. चलिए Now, this was my first point, जिसे मैंने सॉल्व किया था. सबसे पहले मैंने अपना डेटा फाइंड आउट किया था. So, here it is. Now, on your screen, you can see this was my first point. पहले मैंने date of provision of service को, date of 30 days का जो है मेरा gap होता है, वहां तक मैंने कैलकुलेट किया था. तो दैट वाज माय फर्स्ट थिंग दैट आई डिड. दूसरा क्या मैंने किया था, मैं वन बाय वन आपको बताती हूँ. सेकंड व्हाट आई डिड, सेकंड थिंग मैंने डेट ऑफ इनवॉइस को चेक किया था कि क्या वो विद इन टाइम लिमिट है. तो यस इट वाज विद इन टाइम लिमिट, यस टाइम लिमिट के अंदर है तो मैंने यस लिखा था, टाइम लिमिट के बाद है तो मैंने कम्प्लीटली नो लिख दिया था. सो दैट्स इट स्टूडेंट्स, यही था हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट डेटा. इसे अगर आप इतना समझ जाते हैं देन इट विल बी हाईली ईजी फॉर यू टू सॉल्व. एक बार आपको यस या नो पता चल जाता है तो वॉट यू हैव टू डू, यू जस्ट हैव टू गो विद दिस डेटा. यस है यानी विद इन टाइम लिमिट है, देन यू हैव टू फॉलो दिस पर्टिकुलर डेटा. नो है या फिर टाइम लिमिट के अंदर नहीं है, देन यू हैव टू गो विद द नो साइड ऑफ इंफॉर्मेशन. सो दैट्स इट स्टूडेंट्स, दिस वाज द इंफॉर्मेशन अबाउट हाउ टू सॉल्व द इलस्ट्रेशन नंबर 5 व्हिच इज कंप्लीटली बेस्ड ऑन नॉर्मल सप्लाई या नॉर्मल चार्जेस, फॉरवर्ड चार्जेस के ऊपर था. नाउ वी विल सी हाउ टू सॉल्व दिस पर्टिकुलर पार्ट. ओके, टाइम ऑफ सप्लाई हमें कैसे फाइंड आउट करना है. So on the basis of answer, that is if yes or if no, we will find out our time of supply. Now on your screen you can see the whether invoice is issued within time limit. On the basis of our whole analysis, we wrote yes or no. For yes, we will go toward the yes. See, what is the meaning of yes and why I wrote B and C, ya fir A and C. If it is yes, that means
दी इनवॉइस इज इशूड विद इन अ टाइम लिमिट एंड इन सच अ सिचुएशन सी आर फॉर्मेट. इफ इनवॉइस इज इशूड विद इन अ टाइम लिमिट इन सच अ सिचुएशन टाइम ऑफ सप्लाई विल बी डेट ऑफ इनवॉइस और डेट ऑफ रिसिप्ट ऑफ पेमेंट विच एवर इज अर्लियर. सो हियर आई डिड द सेम थिंग. यस सो आई एम एनालाइजिंग बी एंड सी. In case of no, that means the invoice is issued with not within a time limit. In such a situation, the time of supply will be date of provision of service or date of receipt of payment, whichever is earlier. So here I did the same thing. That is, I went with no and I analyzed A and C. That is A and C. So let's go further, students, and analyze the yes section and the no section. Here, B and C, which date is earlier, 15-10 or 6-10? Which date is the earliest date? Of course, the 6-10 is the earliest date. So here I am writing 6-10-2019. Next is again yes, so that means I'm going to analyze B and C. 5-11 or 21-10, which date is the earliest date? So of course it is 21-10-2019. So students, from 5-15-10 I wrote the 6-15-10 and 6-10 I wrote the 6-10, and here 5-11 and 21-11, sorry students, 21-10, I wrote the 21-10. We will go further. Now next one is no section, so I'm going toward the no section. I'm putting blank where the data is not required. Here no. So if it is no, then I have to go with the A or C. So here I'm analyzing A and C. Which is the earliest date, 23-10 or 30-11? Of course, 23-10-2019 is the earliest date. Now we will go further and we will analyze the next column, that is yes section. So I am putting dash in a no section. If it is yes, we will go with the B and C here. 16-10 and 5-11, so I have to go with the 16-10. Students, this particular part is very easy. We did it earlier, so I'm doing it little quick. So that's it. Let's go with the fifth point. Fifth point is talking about no. So yes, I am going to analyze A and C section. A and C section, 8-10 or 16-11. So of course the 8-10 is the earliest date. So I'm going in a no section and I'm writing 8-10-2019. Sixth point, that is 12-10. Here again the yes and yes section, I am putting dash in no section. Kyunki no section ki mujhe is particular section mein, yani sixth point mein mujhe requirement nahi hai, isliye main yes section ki taraf ja rahi hun. Yes section mein, as you can see, it contains all the informations B और C. तो मैं यहाँ पे B और C को एनालाइज करूंगी. 10-11 या फिर 12-11, which date is the earliest one? Without any doubt, of course, the 8-11 and 2019 is the earliest date. Again, I'm getting the yes section, so I'm putting dash in a no section and I'm going to analyze B and C. Now on your screen, you can see the B and C. 10-11 or 19-11. So here I have to write 10-11-2019. So that's it, students. This was our today's questions. I hope you're understanding it. It is very easy to analyze. Just you have to go with the step one, that is analysis of point one. इस डेट से, यानी सी कॉलम नंबर ए के डेट से 30 दिन कैलकुलेट करके आपको आपका कॉलम नंबर डी क्रिएट करना होगा, एंड डी इज कॉल्ड एज अ टाइम लिमिट फॉर इश्यू ऑफ इनवॉइस. कॉलम नंबर डी क्रिएट होने के बाद आता है हमारा स्टेप नंबर टू.
वो है डेट ऑफ इनवॉइस और टाइम लिमिट को कंपेयर करना, बी कॉलम एंड डी कॉलम को कंपेयर करना। जो इनवॉइस है वो टाइम लिमिट के अंदर ही इशू की जानी चाहिए। अगर हमारी इनवॉइस टाइम लिमिट के अंदर ही इशू की गई है तो हम लिखेंगे यस, और ये अगर हमारी इनवॉइस टाइम लिमिट के अंदर इशू नहीं की गई है तो हम लिखेंगे नो। अकॉर्डिंगली वी विल फ्रेम दिस पर्टिकुलर कॉलम विद यस एंड नो। ई सेक्शन हम क्रिएट करेंगे। आफ्टर क्रिएटिंग ई सेक्शन हमारा जब थर्ड स्टेप हो जाता है, फोर्थ स्टेप की तरफ जाएंगे एंड द फोर्थ स्टेप इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट स्टेप। वहां हम टाइम ऑफ सप्लाई फाइंड आउट करते हैं जिसमें येस और नो करके दो कॉलम्स होते हैं, और इस पर्टिकुलर प्लेस में हम जो फॉर्मूलाज या फिर कहें जो फॉर्मेट अप्लाई करते हैं वो इस पर्टिकुलर आपके स्क्रीन पे जो दिख रहा है फॉरवर्ड चार्ज के डेटा का, वो हम अप्लाई करते हैं। इस पर्टिकुलर सेक्शन को अप्लाई करके हम अपना टाइम ऑफ सप्लाई वेदर यस और वेदर नो फाइंड आउट करेंगे। थैंक यू फॉर अटेंडिंग टूडेज लेक्चर स्टूडेंट्स। आई सी यू इन नेक्स्ट लेक्चर। बी स्ट्रांग एंड कीप डूइंग हार्ड वर्क। थैंक यू।